हेलो फ्रेंड, अनूका किचन में आप सबों का स्वागत है। तो आज मैं आपको ऐसी रेसिपी देने वाली हूँ कि आपको बहुत ही बेनिफिट होगी। ठीक है, इतनी ठंडी में आप अगर इसे बनाओगे खाओगे तो समझो कि सर्दी खांसी तो बहुत दूर ही रहेगी। तो चलो फिर हम लोग बना लेते हैं। तो देखो, मैंने रात में उड़द का दाल को भिगो रखा था फ्रेंड्स, जो कि मैं 250 ग्राम ले रखी हूँ। बहुत सारी प्याज, बहुत सारी हरी मिर्च कट करके रख ली हूँ। ठीक है, अब मैं क्या करी फ्रेंड्स, मैंने ग्राइंडर में इसको थोड़े थोड़े करके इसे बहुत ही दरदरा टाइप का पीस लेना है। ठीक है, पानी हल्का इसमें ऐड कर सकते हो आप। तो इस तरह से, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, मतलब दरदरा हल्का होना चाहिए। तो ये मैंने पीस रखा है और फिर मैं एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र करा। इसके बाद मैंने क्या किया फ्रेंड्स, सारे प्याज इसमें ऐड करी मैं। तो प्याज मैं लंबे लंबे काटी हूँ। तो ये रेसिपी में आप लंबा ही प्याज काटना, ये बहुत ही अच्छी लगती है। बहुत सारी मैंने हरी मिर्च को कट करके लिया है और लहसुन का पेस्ट मैंने ले रखा है आधा चम्मच। अब बेसिक मसाला लेनी है फ्रेंड्स, जिसमें मैंने हल्दी आधा चम्मच, काश्मीरी लाल मिर्च, गोलकी का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक, ठीक है, ये ले रखी हूँ। और इसे बहुत अच्छी तरीके से मिला लेना है। आप चम्मच वगैरह से मिला सकते हो, हाथ से भी मिला सकते हो। बहुत अच्छी तरीके से इसे मिला लेना है। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से मिल गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। अब मैंने क्या किया फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई चढ़ाई जिसमें मैंने ऑयल गर्म करके और कलछुल जैसे मैं डाल रही हूँ। ठीक है, जैसे आप पोहा दूध का पोड़ी बनाते हो उस टाइप से इसको डालना है। गोल गोल आप जिस साइज में भी पकौड़ी भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, मैंने इस तरह से पूड़ी के जैसा डाल के इसे डाली हूँ इसमें, और बहुत अच्छी तरीके से अलट पलट करके फ्रेंड्स इसको आप पका लेना। देखो ये कितने अच्छी तरीके से फूल गया है। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही खाने में बहुत मज़ेदार होती है। तो आप इस तरह से बनाना। तो इसे बहुत अच्छी तरीके से अलट पलट करके क्रिस्पी होने तक इसे पका लेना। बहुत ज़्यादा आंच बिल्कुल भी मत देना, क्योंकि ये अगर ऊपर में पक जाएगा फ्रेंड्स तो अंदर वो कच्चा ही रह जाएगा। ठीक है, तो फ्लेम थोड़ा मीडियम रख लेना और इसे अच्छी तरीके से पकाना। ठीक है, तो अब देखो ये इसके कलर भी बहुत चेंज हो जा रहे हैं। तो ये ऑलमोस्ट हो चुका है लग रहा है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे निकाल लूँगी। एक्स्ट्रा तेल हटाने के बाद मैं इसे निकाल लूँगी। देख सकते हो कितना यम्मी दिख रहा है फ्रेंड्स। ये खाने में भी बहुत ही अच्छी है। इसके बेनिफिट इतने हैं ना, आप जब यूज़ करोगे तभी आपको इसका लाभ समझ में आएगा। ठीक है, इस तरह से मैंने दूसरी बार भी डाल रखी हूँ, अलट पलट करके बहुत क्रिस्पी होने तक इसे पका ले रही हूँ। और इस तरह से मैं सारा ये बर्रा टाइप का है, उसे मैं एक्स्ट्रा तेल हटा के निकाल लूँगी। तब देखो फ्रेंड्स, मैंने चाय के बर्तन में पानी ले रखी हूँ, जिसमें मैंने गोलकी, इलायची, लौंग, दालचीनी, थोड़ी सी चाय पत्ती और चीनी ऐड करें। ये जितने गरम मसाला है ना फ्रेंड्स, उसका थोड़ा थोड़ा डाल सकते हो। जैसे फूल होता है उसको भी डाल दो, जावित्री, ये सब हल्के, और उसके एक चाय बनाने लेना है। तो आप देखो इसके साथ ये लाल चाय आपको इतनी अच्छी लगती है और इतनी फ़ायदे करती है, आप क्या ही मैं बताऊँ। आप यूज़ करोगे तभी पता चलेगा। तो इस जाड़े में बचने के लिए, सर्दी से फ्रेंड्स, ये यूज़ करो। तो कैसा लगा बताना, और देखने के लिए धन्यवाद।